सब्सक्राइब करें एम सेहर किचन को और बेल आइकन को दबाएं हमारी लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले पाने के। बहुत ही खुशबूदार निहारी मसाला बनकर तैयार हुआ है और इससे बनने वाली निहारी का टेस्ट बहुत ही मज़ेदार होता है, बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल होता है। तो आप इन्हें ज़रूर ट्राई करें। और चलिए इन मसालों की हम पूरी रेसिपी देख लेते हैं। हेलो फ्रेंड्स, आज हम आपको निहारी मसाला बताएंगे किस तरीके से बनाया जाता है। इसके लिए मैंने 1.5 टेबल स्पून धनिया लिया है, ये होल धनिया साबुत। इसके अलावा हमने 2 टेबल स्पून सौंफ लिया है, 3 से 4 तेज़पत्ता लिया है, 1/4 टीस्पून हमें अजवाइन चाहिए होंगे, हाफ टी स्पून पेपर, 9 से 10 छोटी इलायची लिया है मैंने, 3 बड़ी इलायची, 9 से 10 हमने लौंग लिया है, 1 टेबल स्पून हमें वाइट ज़ीरा चाहिए होगा, 1 टेबल स्पून हमें सया ज़ीरा चाहिए होगा और 3 से 4 सिनेमन स्टिक चाहिए होंगे। इसके अलावा हमें पीपली चाहिए होगा, ये किसी भी स्टोर में मिल जाएगा आसानी से। हाफ टी स्पून जायफल पाउडर चाहिए होगा, हाफ टी स्पून जावित्री पाउडर चाहिए होगा और हाफ टी स्पून ही हमें ड्राई जिंजर यानी सौंठ का पाउडर चाहिए होंगे। अगर आप चाहें तो जायफल और जावित्री को होल भी लेकर उन्हें ग्राइंड कर सकते हैं, या ड्राई जिंजर को इस तरीके से 2-3 लेना पड़ेगा और एक छोटे साइज का जायफल ले लें। सारे मसालों को हम एक जार में लेकर उसका एक बारीक हम उसे ग्राइंड कर लेंगे। इन्हें मैंने रोस्ट नहीं किया है। इनका हम एक फाइन पाउडर तैयार करेंगे और ये जो बारीक पिसे हुए पाउडर है इन्हें हम आखिर में ऐड करेंगे। मसाले ग्राइंड हो रहे हैं हमारे, हाफ कम से कम पीस गए हैं, देख सकते हैं। तो अब हम यहाँ पर पाउडर फॉर्म में जो हमारे पास मसाले हैं उन्हें ऐड कर देते हैं। अब फिर से अच्छे से ग्राइंड कर लेते हैं। देख सकते हैं मसाले फाइन होते जा रहे हैं। तो इनमें कलर लाने के लिए अब हम हाफ टी स्पून सॉल्ट, रेड चिली पाउडर और हाफ टी स्पून ही हम टर्मरिक पाउडर ऐड करेंगे और मसालों को फिर से अच्छे से बारीक कर लेंगे। सॉल्ट खुरदुरा होता है तो ये मसालों को अच्छे से पीसने में हेल्प करता है। और ये देखिए हमारा मसाला जो है निहारी मसाला वो बिल्कुल बनकर तैयार है। ये निहारी मसाला बिल्कुल बन गया है और ये 1.5 kg तक के मीट के लिए आइडियल है। उसमें इतना ये सारा निहारी मसाला पड़ जाएगा। तो आप इन्हें ज़रूर ट्राई करें, ज़रूर बनाएं और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।